तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में भारी बारिश से हालात बिगड़ चुके हैं। स्कूल कॉलेजों में 2 दिन की छुट्टी की घोषणा कर दी गई है। मौसम विभाग की ओर से भारी बारिश की चेतावनी को देखते हुए एनडीआरएफ को बैकअप पर रख दिया गया है। शनिवार की रात लगातार बारिश से चेन्नई में 2015 के बाद से सबसे ज्यादा बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग ने कुछ दिनों तक भारी बारिश और चक्रवाती तूफान की आशंका जताई है। पिछले 120 साल में केरल में अक्टूबर महीने में इस साल सबसे ज्यादा बारिश हुई। इससे पहले 3 बार राज्य में एक महीने में 500 मिलीमीटर से ज्यादा वर्षा हुई। भारत मौसम विज्ञान विभाग के आंकड़ों के अनुसार केरल में इस साल अक्टूबर में 589.9 मिलीमीटर बारिश हुई, जो 1901 के बाद सबसे ज्यादा है। पिछले साल इस महीने में हुई बारिश से दोगुनी अधिक रही। उत्तर तटीय तमिलनाडु और दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी में चक्रवातीय परिसंचरण क्षेत्र तथा निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। राज्य में कम से कम अगले 3 दिन तक व्यापक रूप से बारिश हो सकती है, जिसके चलते तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के स्टालिन ने रविवार को चेन्नई, तिरुवल्लुर, कांचीपुरम और चेंगलपट्टू जिलों के स्कूलों और कॉलेजों में सोमवार और मंगलवार को 2 दिनों की छुट्टी की घोषणा की है। शनिवार की रात लगातार हो रही बारिश से चेन्नई में 2015 के बाद से सबसे ज्यादा बारिश दर्ज की गई। शहर में पानी घुस गया। सीएम स्टालिन ने कहा कि एनडीआरएफ की 4 टीमों को किसी भी आपातकालीन सेवा के लिए मुदैर और कुडालोर जिलों में तैनात किया गया है। अधिकारियों को हाई अलर्ट पर रखा गया है।